ये जो अभी मैं वीडियो में चुटकी बजा के दिखा रहा हूँ, इसके पीछे भी एक लॉजिकल साइंस आप लोगों को समझाने वाला हूँ मैं। अभी जो मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे आपका नीचे पूरा कंपन हो रहा है, इसी के कारण आपका वॉइस निकल रहा है। यहाँ पे आप हाथ दे के थोड़ा बहुत महसूस कर सकते हो अपने वाइब्रेशन को बोलते हुए। अगर मैं यहाँ पे हाथ दे देता हूँ तो मेरा जो आवाज़ है वो भी डाउन हो जाता है। अगर आप किसी भी लाउड स्पीकर में देखोगे तो वहाँ पे भी जो चुंबक होता है उसके सामने एक कॉइल बना हुआ होता है तांबा का, जो कि इलेक्ट्रिसिटी के पल्स जो जब किसी मॉनिटर से या फिर जहाँ पे भी सिस्टम होता है वहाँ से अगर कोई इलेक्ट्रिसिटी पल्स जाती है, वहाँ पे जो लाउड स्पीकर का कॉइल होता है उसके अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट पैदा करती है और उसमें जो परमानेंट मैग्नेट होता है वो उसको आकर्षित करता है, कभी कर्षण करता है। इसी चक्कर में कंपन पैदा होता है और साउंड जनरेट होता है। कहने का मतलब और वीडियो का पूरा सार यही है कि कोई भी साउंड जो हमारे सराउंडिंग में हमको सुनाई देती है वो किसी न किसी प्रकार के कंपन से ही पैदा होती है।